चलो देखते हैं, बहुत मजा आ रहा है फ्रेंड्स। ये प्लीज आप भी अपने घर पे ट्राई करके। हेलो फ्रेंड्स, आप कैसे हो? मेरा नाम हना मेहंदी रहता है। आप मेरा चैनल देख रहे हो जिसका नाम हनास फन लिस्ट है। तो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेके आए हैं कुछ फनी टास्क जिनके साथ अटैच है कुछ फनी पनिशमेंट, और कुछ लोग तैयार बैठे हैं उन पनिशमेंट के थ्रू अपना रिवेंज लेने के लिए। मम्मा से आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक मिक्स तड़का टाइप वीडियो, जिसमें हम कुछ तोड़ेंगे आज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स और कुछ होंगे आज हमारे खुद के भी चैलेंज। ठीक है ना? फनी पनिशमेंट तो बहुत फनी होने वाली है, क्योंकि हम हर एक टास्क के बाद जो लूजर होगा उसको हम एक पनिशमेंट देंगे और उसको उस पनिशमेंट के साथ बाकी का सारा वीडियो कंप्लीट करना पड़ेगा उसी के साथ। ठीक है, बहुत अच्छा आज हम उसको डेकोरेट करेंगे, मेकअप करेंगे। जब हम चलते हैं अपने पहले टास्क की तरफ, तो आप सभी तैयार हो? हारने वाले बोल रहे हैं जीतने वाले। तो हम आपको चलो बता दें कि आज हमारा पहला टास्क कौन सा होने वाला है। आज का हमारा पहला टास्क है कि सबसे लाउडेस्ट स्नोरिंग, जिसको हम कहते हैं खर्राटे, कौन मार सकता है। ठीक है, कभी आपने ऐसा कुछ चैलेंज देखा है? खर्राटा मारने वाला, खर्राटे सबसे ऊंचा खर्राटा कौन मारता है, स्नोरिंग कौन करता है, कभी नहीं देखा ही होगा। ठीक है ना? तो ये इसलिए हमने बताया कि आज का हमारा वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। आज तो आज हम जागते हुए खर्राटे मारेंगे। लोग सोते हुए खर्राटे मारते हैं, हम आज जागते हुए खर्राटे मारेंगे। ऐसी खर्राटे। ठीक है, तो चलो मैं आपको बता दूं, ये अभी का ये जो वर्ल्ड रिकॉर्ड है, अभी गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड है, वो है अभी कैर वॉलकेट के नाम से, जो कि है स्वीडन से, जिन्होंने सबसे ज्यादा लाउडेस्ट स्नोरिंग 93 डेसिबल्स के इक्विवेलेंट उन्होंने लाउडेस्ट स्नोरिंग की थी। तो स्नोरिंग करने के भी कई टूल्स आते हैं। तो हम एक ऑनलाइन साइट है, तो जब हम अपना टास्क करेंगे तो हम उस साइट पे जाके चेक करेंगे कि हम तीनों में से सबसे ज्यादा लाउडेस्ट स्नोरिंग किसने की जागते हुए। कहीं सो ना जाना लोगों टास्क में का नाम सुनते कहीं लोग सच में सो जाते हैं। अच्छा जी, स्नोरिंग भी मैं करती हूँ, सबसे ज्यादा सोती भी मैं हूँ। जो ज्यादा सोएगा ज्यादा स्नोरिंग भी करेगा। फिर अभी का जो वर्ल्ड रिकॉर्ड है वो है 93 डेसिबल्स का। तो हम तीनों यहाँ पर बैठे हुए हैं, हम ये लगाएंगे माइक्रोफोन अपने हेड पे और नेट पे जाएंगे, एक साइट पे हम चेक करेंगे कि सबसे ज्यादा स्नोरिंग कौन करता है, सबसे लाउडेस्ट स्नोरिंग कौन करता है। और हर एक को, ठीक है, मुझको, हना को और सोनिका को 3-3 चांस मिलेंगे ट्राई करने के। ठीक है, तो जिसका सबसे ज्यादा लाउडेस्ट स्नोरिंग होगी वो विनर होगा, और जिसकी सबसे कम वो होगा लूजर। उसको मिलेगी आज की पनिशमेंट। तो सबसे पहले टास्क कौन करेगा? ये मैं छोटी हूँ, मैं करती हूँ। है ये छोटी है मम्मी? तो ठीक है, चलो जो सबसे पहले छोटा, चलो हम उसको पहले ट्राई देते हैं। ठीक है, ये ट्राई करेगा सबसे छोटा। तो फ्रेंड, जैसे कि अब हमारी स्क्रीन में देख पा रहे हो, ये अभी हमने एक साइट खोली है जिसका नाम है ulean.co ऑनलाइन लाउडनेस मीटर। तो हम मीटर से चेक करने वाले हैं कि तीनों में से सबसे ज्यादा स्नोर किया, लाउडेस्ट स्नोर किया। तो सबसे पहले है छोटे छोटे बच्चों की बारी। तो ठीक है, हना, आर यू रेडी? क्या बोला? आर यू रेडी? यस। ठीक है, तो 3 चांस मिलने वाले हैं तुमको। ठीक है, 3 चांस में से जो सबसे लाउडेस्ट स्नोरिंग होगी वो आपका काउंट होगा। ओके ओके। तो फ्रेंड, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो मैक्स। ठीक है, तो हम ये मैक्स काउंट करेंगे कि हना की स्नोरिंग मैक्सिमम कितनी जाती है। आर यू रेडी? यस। चलो अब सारे चुप हो जाना, क्योंकि अगर हम कुछ बोलेंगे भी तो वो भी हमारे मीटर कैप्चर कर लेगा। तो हमने सारों ने चुप रहना है, बिल्कुल पिन ड्रॉप साइलेंस। चलो, टीचर बोलती है पिन ड्रॉप साइलेंस। 1 चांस हो गया है, 99.1 गया है। सेकंड, थर्ड, मेरा थर्ड बुक हुआ जाए 103। yes, तो हना का लाउडेस्ट गया है 103 dB डेसिबल्स। बहुत अच्छा। तो अभी का जो वर्ल्ड रिकॉर्ड है वो था 93 डेसिबल का, और हना ने ब्रेक किया है अभी 103 तक। अब है हना की मम्मा की टर्न। हना ने तो अपना वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है। कितना बनाया हना? 103 डेसिबल। अब है हना की मम्मा की टर्न। तो देखते हैं, मेरे ख्याल से ये तो 200 तक पहुंचा देगी। चलो जी, पेन ड्रॉप साइलेंस। 200 तक तो है ही नहीं। ओ हाँ, हना कह रही 200 तक तो है ही नहीं इस मीटर में। अभी हम कर रहे हैं हना की मम्मी की बारी स्टार्ट।
अभी तक 96.8 गया है फर्स्ट अटेम्प्ट में, सेकंड ट्राई। सेकंड 100, थर्ड अटेम्प्ट। चलो जी सारे चुप रहो। 103, वेरी गुड। तो हना का जो आया था एग्जैक्ट वो था 103.4 और हना की मम्मी का आया 103, मतलब कि इन दोनों में से अभी विनर है मैं। हना। ठीक है, तो अब है पापा की टर्न। अब मैं देखता हूँ कि मैं कितना करता हूँ। मेरे आप पता प्यारे चल- पापा की टर्न। आप पता चलेगा। आई सपोर्ट यू। तो अब है मेरी टर्न। ये तो वाकई बहुत मुश्किल है। कितना गया अभी? 97.7। चलो चलो अभी 96.9 92.5 और भी कम हो गया। वाह। तो मैं वैसे खुश हूँ क्या, मतलब कि स्नोरिंग आना अच्छी चीज तो होती नहीं है। मैं कम स्नोर करता हूँ तो इसका मतलब कि हेल्थ वाइज मैं बिल्कुल ठीक हूँ। पनिशमेंट ठीक है, कोई पापा दिक्कत की नहीं। है पनिशमेंट। और फर्स्ट राउंड की विनर हूँ मैं, मम्मा है सेकंड, पापा है ऑलवेज थर्ड। हाँ, तो जैसे कि मैं पहला राउंड हार गया हूँ और जो हारने वाले को पनिशमेंट मिलेगी एक प्यारी सी मुस्टैच। मुस्टैच, तो भी ठीक है। एक लाल लिपस्टिक से। लाल लिपस्टिक के साथ मुस्टैच बनाने वाली है। चलो तो ठीक है, ब्लैक होती है। चलो जी बनाओ जी। अच्छी सी बनाना, प्यारी ऐसी सी। बनाना, बड़ी बड़ी सी, मोटी मोटी, जो पापा को अच्छी भी लगे। अभी तुम्हारी बारी भी आएगी, ठहर जाओ। क्या इन्होंने मेरा क्या हाल बना दिया है। इतनी प्यारी प्यारी मुस्टैच शायद बनाई है। प्यारी है, पता नहीं कैसी है, मुझे तो अभी समझ में नहीं आ रहा। मैं बाद में देखूंगा। आप कमेंट्स करके बताना कैसी है। कैसी मुस्टैच है ये, रेड रेड मुस्टैच। यस, रेड मुस्टैच मैंने पहली बार एक्सपीरियंस किया कि मैं किसी को देख रही हूँ रेड मुस्टैच के साथ। रेड मुस्टैच। नहीं तो व्हाइट और ब्लैक। अब हम करते हैं अपना सेकंड राउंड स्टार्ट। तो अब हम शुरू कर रहे हैं अपना सेकंड चैलेंज। हाँ, तो जैसे कि अब आप देख पा रहे हो कि हमारे पास यहाँ पर है बहुत सारे कॉइन्स और उनके ऊपर हमने लगा दी है ये डबल साइडेड टेप यहाँ पर। तो हमको क्या करना है, बेसिकली ये कॉइन्स उठाने हैं एक एक करके और अपने फेस पे चिपकाना है। ठीक है, चिपक जाएंगे आराम से क्योंकि हमने यहाँ पर डबल डबल साइडेड टेप लगाई हुई है। ठीक है, तो चैलेंज ये है कि कौन सबसे ज्यादा 1 मिनट में ये कॉइन्स अपने फेस पे लगाता है। मैक्सिमम कॉइन्स फेस Right? पे लगाने हैं। तो जो सबसे ज्यादा लगाएगा वो विनर और लूजर का होगा थोड़ा सा मेकअप का। मेकअप। थोड़ी ठीक है, दोबारा से। दोबारा से अब मेरी कहाँ मुस्टैच बनाएंगे, मेरी तो बन चुकी है ये। तो और हम बना लिपस्टिक देंगे। लगा देंगे। हाँ, लिपस्टिक लगा देंगे, हाँ, बियर्ड बना देंगे इसके beard साथ, बना देंगे। कुछ मैचिंग हो जाएगी दोनों की। हाँ, Yes. ये भी है। ये हमारा शायद खुद का क्रिएट करा हुआ है। हाँ, ये हमारा खुद का चैलेंज है, ये कोई वर्ल्ड रिकॉर्ड नहीं है। तो फ्रेंड्स अब हमारा शुरू होता है 1 मिनट का टाइम। स्टार्ट। हमारा फेस सारा भर गया है। टाइम अप। तो फ्रेंड ये देखिए हमारे फेसेस का इन कॉइन्स ने क्या हाल कर दिया है। ये टास्क इतने मुश्किल क्यों होते मेरे हैं? पूरे लिप्स पे भी कॉइन लगा हुआ है। हाँ, लिप्स में कॉइन लगा हुआ है। अच्छा, तो हम तो अभी चलो देख नहीं पा रहे तुम्हारा फेस। तो फ्रेंड्स हमारे कॉइन्स अब गिर रहे हैं, तो चलिए हम जल्दी जल्दी इनको काउंट करते हैं। फ्रेंड तो ये जब टास्क है ना, ये तो है इंटरेस्टिंग फन होता है, बट जो इसके बाद में पनिशमेंट मिलती है ना, बहुत देखो खतरनाक मम्मी हो वो गया। बड़ी मम्मी खतरनाक मम्मी है। को तो पहले अपनी पनिशमेंट से डर लगने लगा है। तो ठीक है फ्रेंड्स, हमने टेबल साइड से अब खाली कर दिया है। तो चलिए अब हम गिनते हैं सबसे पहले हना के कितने कॉइन्स लगे हुए हैं। एक जगह हाँ, तो ये काउंट होगा। ठीक है, चलो 1 2 7 अरे, है ना? 23 है ये छोटे से फेस पे इतने 23 कॉइन लगा दिए और हम अपने ये कैसे? और हमने इतने बड़े बड़े फेसेस पे हम तो कुछ भी नहीं लगा पाए। तो मेरे हैं टोटल, है ना कि मम्मी कितने हैं? 12 और मेरे 13 13 और कितने 13? इसने पता नहीं कैसे लगा दिया है ना? 23 छोटा सा 23 कैसे लगा फेस है। दिया? और क्या, हम तो सोच रहे थे कि इसके सबसे कम लगेंगे, उसका सबसे छोटा फेस है, लेकिन इसने 23 लगा दिया है ना। तो इस राउंड की विनर हुई हना। आप दोबारा से लीजिए। मैं लूजर नहीं, मम्मा के 12 है, मेरे 13 है। Oh my God, मम्मा, आप तो इस टास्क
ये देखो, ये हना की मम्मा पहले डर रही थी पनिशमेंट से, तो अभी जो देखिए डरता पनिशमेंट है आ वो गई। हमेशा हार। इस राउंड की लूजर रही हना की मम्मा, और अब उसको मिलने वाली है पनिशमेंट। ठीक है ना, पनिशमेंट इतनी अच्छी पनिशमेंट है, कोई मिर्च भी नहीं खिला रहे, कोई स्पाइसी चीज कुछ भी नहीं खिला रहे, सिर्फ मुस्टैच बना रहे हैं। तो क्या मिर्च है? तो खाई जाएगी, मिर्च दे दो। नहीं मिर्च नहीं, हम मुस्टैच बनाएंगे बस, है ना अभी, है ना। तो फ्रेंड्स ये देखिए हना की मम्मा की नई मुस्टैच, और ये end तक देखिए। यही करना पड़ेगा दोनों को। हाँ, हमको एंड तक यही ऐसे ही बैठना पड़ेगा। जब हम आ गए हैं अब अपने थर्ड चैलेंज पे, जिसमें अब हम ब्रेक करने वाले हैं फिर से एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड। तो वर्ल्ड रिकॉर्ड है मैक्सिमम कॉइंस स्टैक करने का, या उसका टावर बनाने का। एक हैंड से। हाँ, एक के ऊपर हमको एक कॉइन रखना है। तो अभी का जो वर्ल्ड रिकॉर्ड है वो है ब्रोतजीत सरकार के नाम से, जो कि इंडिया के रहने वाले हैं, जिन्होंने 1 मिनट में 85 कॉइन्स का टावर या उनको स्टैक किया था। तो उसके रूल्स क्या है बेसिकली हम आपको बता दें कि जैसे अब हमारे टेबल में देख पा रहे हो, यहाँ पर हमने रखे हैं बहुत सारे कॉइन्स। तो हमको सिर्फ एक हैंड का यूज करना है, एक कॉइन उठाना है और एक के ऊपर हमको एक कॉइन रखना है। तो देखते हैं कि 1 मिनट में कौन सबसे ज्यादा कॉइन का टावर बनाता है। मैं अभी का जो वर्ल्ड रिकॉर्ड है कितना है? 85 का। इस राउंड का कौन लूजर होता है? हम तो चाहते हैं कि ये भी लूजर बने, ताकि हम भी इसका इसे भी पता मेकअप कर चले, सकें। इसे पता चले कैसे इसने हम दोनों का बनती है। मेकअप तो कर दिया है, हाँ। खुद ऐसी बैठी हुई है ये। चलिए अब हम बनाते हैं मैक्सिमम कॉइन्स का टावर, और हमारा टाइम शुरू होता है अब। एक हैंड यूज करना है फ्रेंड्स, पीछे एक फ्रेंड एक एक हाथ से। एक हाथ से हमको ये टावर बनाना है। तो देखते हैं कि इसके लिए बहुत ज्यादा स्पीड चाहिए और टावर भी गिरता है बहुत जल्दी। तुमने हारना है कि जीतना है? जीतना है हमेशा की तरह जीतना है। और टाइम्स अप। जैसे कि आप देख पा रहे हो कि हमने टावर बना दिया है 1 मिनट में, और अब हम काउंट करते हैं कि किसका टावर सबसे बड़ा है और किसको आज मिलने वाली है थर्ड राउंड में पनिशमेंट। तो चलिए लेट्स काउंट। हाँ जी, कितने हैं आपके? 30। हालांकि मामा के 35 और मेरे हैं 32। क्या चीज? दोबारा से पनिशमेंट। तो फ्रेंड्स मम्मा फिर रही दोबारा लूजर। आज का शो आपको कैसे लगा प्लीज हमको कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो हमने आज तो अपने शो में बहुत एंजॉय किया, बहुत ज्यादा। हना ने तो बहुत ज्यादा एंजॉय किया क्योंकि ये बच गई है और इसने मेकअप बहुत अच्छी तरह से किया है। ठीक है, मेरे तो लेकिन दोनों का कोई किया। बात नहीं, अगले वीडियो में वीडियो इसका में अच्छी इसी तरह के- हम हाँ। मेकअप करेंगे। फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो मुझे कमेंट्स में बताना और मुझे बहुत सारी ब्लेसिंग्स देना। तो प्लीज हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कीजिएगा और हम आपसे मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक के लिए take care and bye।